तो आज हमारे पास प्रूफ है कि टोयोटा के इंजन जो है वो 5 लाख किलोमीटर तक भी चलते हैं। 3,78,490 किलोमीटर चली है गाड़ी, इंजन अभी तक नहीं खुला। कंडीशन देखो और साउंड देखो, बिल्कुल परफेक्ट, कोई लाइट नहीं, कोई कुछ नहीं, एकदम प्यारी। ये क्रोला ऑल्टिस इसलिए पसंद करते हैं टोयोटा लोग।